आराम से लो आराम से भाई, आराम से। अबे चाइनीज की सालू ये नई क्या कर दिया, कॉमेडी अब वीडियो तो को मालिक लेकर हमें आए हैं। छोड़ेगा नहीं। हम अबे लोग फुल्लू हमेशा तेरे साथ काम काम उल्टा करने में पुल्टा मुझे करते हैं, बहुत लेकिन मजा आता है। अरे कॉमेडी मालिक बहुत मैं होता है। कारीगर ही ये इतना देखो अच्छा हूँ। देखो, अबे साली ये इधर क्या का कर रहा बनाया है, तुझे दीवार को यहाँ उल्टा से ईंट करके लाने उधर के दे रहा किसने बोला? बेचारा, बना सारा हुआ काम दीवार खराब खराब कर कर दिया। दिया। हाँ हाँ, और पीछे और ये पीछे देखो, और अब पीछे पीछे और बस पीछे रुक पीछे रुक रुक कैसे रुक, हमें अबे बना हुआ साले दीवार को पूरी ही टोक दीवार के गिरा गिरा दी तूने। दिया। एक काम ढंग से नहीं होता। देखो इस बार कोई अब देखो, गलती अब नहीं देखो, ये हुई। उधर अबे जा रहा, हराम कोई खोरो, पकड़ने पकड़ो वाला नहीं है, पकड़ो पानी पकड़ो। में गिरा अब तो दिया। पक्का मालिक अब तो नौकरी इसका से मालिक निकाल से देगा। निकाल काम ही हो गया डालेगा। बेटा, नीचे आ जा। अब ये जैसे वो देखा, हर बार इसके हाथ में ही लात रखेगा। ये देखो, यहाँ पे हाथ में अरे ही हराम खोर, मेरी उंगलियों का तो भरता बन गया। ये खाने के मुंह में डाल देता चलो ना पापा, तुम तो फालतू में टेंशन ले रहे हो। है। बाय।